ये देख सकते हैं, ये सीलिंग फैन है। इसका कोई फेज नहीं काम कर रहा था। इसको पूरा निकाल के हम चेक करते हैं कौन सा फेज दिक्कत है, कौन सा फेज काम नहीं कर रहा था। इसका लुप्पी को हम थोड़ा सा ऐसे छील देंगे ऊपर को। तीनों वायर को